where Gehlot camp is flexing its muscle. The MLAs are on their way to the speaker's residence. That's the latest that we're gathering for you here on CNN News 18, where 92 MLAs, all of whom side with Ashok Gehlot, the chief minister of Rajasthan, have now come out and said that if Gehlot does not continue as chief minister and if there is an attempt to replace him, then 92 of them will resign. They are ready to sign their resignation. They are ready to submit that resignation to Speaker C.P. Joshi at this moment. Pallavi Ghosh, my colleague, now joins us for the very latest. Now, there's a massive amount of muscle flexing there as far as Gehlot camp is concerned. 92 of the 200-strong assembly strength, if they decide to resign, that's going to be bad news. That's terrible news, and it also makes it more and more difficult for the central leadership now to find a way out. It also puts now pressure, and this is what I'm picking up by way of my sources, that many of the MLAs are also now questioning the top Congress leadership, that there were some of them who stood by Ashok Gehlot at a time when there was a rebellion, when obviously the fingers being pointed at Sachin Pilot, when there were attempts being made to destabilize the government. Why is it that those people should be given importance at this point of time? And why should those who stuck by Ashok Gehlot not be given a chance? Very clearly, there's an attempt being made by those loyal to Ashok Gehlot to replace him just in case Ashok Gehlot has to resign as the CM should he become the Congress president. Of course, they're also buying time by saying any decision can only be taken once the election results are out, and therefore the threat of the resignation, which means that if we thought that any decision would be taken tonight, that's certainly not happening. There is going to be this perception problem also for Sachin Pilot, that is he being actually left alone? Is he being deserted by many of the MLAs? And at the end of the day, for any poll-bound state, you also have to have a chief minister on the saddle who has the maximum number of MLAs, or at least can send out the perception that the strength is with him. At this point of time, that's the message which certainly seems to be coming in from the Ashok Gehlot camp. Right, so their pressure-building tactic there clearly from Ashok Gehlot's supporters and his MLAs. Bhavani, my colleague, also joins us for the very latest. High drama there ensuing in Jaipur. Bhavani, CLP ki jo meeting thi, us meeting mein Gehlot ke jo supporting vidhayak the, wo us meeting mein nahi gaye. उनकी अलग से एक बैठक चल रही थी, उस बैठक में यह डिसाइड हुआ है कि अगर गहलोत को निकालने की कोशिश की जाएगी चीफ मिनिस्टर के पद से तो हम भी इस्तीफा दे देंगे। देखिए कि इस वक्त जो विधायक है वो सीएलपी की बैठक के बजाय यहाँ पर पहुंच, क्या कहेंगे, तो इस वक्त आप देखिए कि जो तस्वीरें हैं, ये तस्वीरें बता रही है, ये इस वक्त जो बस है, ये बस यहाँ पर सीपी जोशी, राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष सीपी जोशी के घर पहुंच चुकी है इस्तीफा देने के लिए। सामूहिक रूप से गहलोत कैंप के विधायक इस्तीफा दे रहे हैं, बड़ी ब्रेकिंग खबर है। इस वक्त सीपी जोशी के गेट के बाहर विधायकों की बस लग चुकी है। राजस्थान में कांग्रेस का भविष्य इस वक्त स्पीकर के घर के बाहर है, और यहाँ से अशोक गहलोत कैंप ने डिसाइड कर लिया है कि वो इस्तीफा देंगे। सभी विधायक अशोक गहलोत कैंप के 92 विधायक है, 92 MLA जो यहाँ पर उनका क्लेम है कि 92 MLA राजस्थान के अंदर, क्योंकि जो इसमें सपोर्टर भी है। अभी यहाँ पर एक तस्वीर हम कोशिश करेंगे कि यहाँ से आपको यह पूरा आप देखिए कि इलाका कॉर्डन ऑफ कर दिया गया, और यहाँ ये कोशिश की जा रही है कि यहाँ टीकाराम जी, क्या अभी बताएंगे, अभी बता रहे हैं। अच्छा, क्यों जरूरत आ गई इस्तीफा देने की, अभी देखते हैं, अभी सारी चीज अभी पता करें। क्या चाहते, क्या है आपको, क्या होना चाहिए, क्या आपकी नाराजगी इस बात को लेकर है कि अचानक आप यहाँ पर ऑब्जर्वर भेज दिए, या फिर सचिन पायलट को सीएम बनाया जा रहा है, क्या नाराज, क्या नाराजगी जो इस्तीफा देने तक की बात आ गई? कोई नाराजगी नहीं, टीकाराम जी थोड़ी सी बात कर दीजिए। अब देखिए कि ये टीकाराम जूली गहलोत सरकार के समर्थक है, मिनिस्टर है राजस्थान सरकार के अंदर। मुझे गहलोत ने तीन बार मंत्री बनाया, मैं उनके साथ हूँ, और क्या इस्तीफा देने भावना आपकी नहीं सुनी गई? इस्तीफा दे रहे हैं ना, इंतजार तो करो, क्या क्यों नौबत आ गई, क्यों नौबत आ गई? पसंद का विधायक सीएम नहीं बन रहा था। अशोक गहलोत जी ने हमसे जैसलमेर में वायदा किया था, मैं आपका 5 साल अभिभावक बनकर सेवा करूंगा, अगर वो जाएंगे तो हम भी विधायक नहीं रहेंगे। दूसरा प्रसादी लाल मीणा, ये मिनिस्टर है, स्वास्थ्य मंत्री है, अशोक गहलोत के समर्थक हैं, और यहाँ पर कह रहे हैं कि इस्तीफा देने जा रहे हैं, इस्तीफा देने जा रहे हैं। ये तमाम विधायक यहाँ पर इस वक्त इस्तीफा देने के लिए सीपी जोशी, विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी के घर पर जा रहे हैं, और
ये तस्वीरें बता रही है कि राजस्थान में इस वक्त पॉलिटिकल अखाड़ा बन चुका है। पहले नगरीय विकास मंत्री शांति धारीवाल का घर, अब राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष सीपी जोशी का घर इस वक्त अखाड़ा बन चुका है। और इस वक्त विधायक गहलोत कैंप के विधायक है, वो इस्तीफा देने जा रहे हैं। दूसरी तरफ सचिन पायलट कैंप के विधायक है, खामोश है इस वक्त, और वो मुख्यमंत्री आवास पहुंच चुके हैं। मुख्यमंत्री आवास जहां पर विधायक दल की औपचारिक बैठक होनी थी, जहां ये रायशुमारी की जानी थी, जहां ये तय होना था कि अगला चीफ मिनिस्टर कौन होगा, वहां पर अब आप देखिए कि एक एक विधायक यहां पर लगातार ये दबाव बनाया जा रहा है। ये संयम लोढ़ा है मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के सलाहकार। मुख्यमंत्री लॉयलिस्ट ग्रुप से होना चाहिए, वो 102 लोग जिन्होंने सरकार बचाई थी। सचिन क्या भावना बोली है क्या आपकी, आपके अधिकार का हनन हुआ सचिन संयम लोढ़ा? बड़ी बात, जो बात ये तस्वीर संयम लोढ़ा साफ करते हैं, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के सलाहकार संयम लोढ़ा, वो ये कह रहे हैं कि जिन्होंने केवल मुख्यमंत्री लॉयलिस्ट में शरण हांची है, यानी कि सचिन पायलट पर आरोप लगा रहे हैं कि वो लॉयलिस्ट नहीं है। लॉयलिस्ट क्यों नहीं है, इस कहानी को समझने के लिए एक साल पहले की तस्वीर को समझना होगा, जब अशोक गहलोत सरकार गिरने की नौबत आ गई थी, जब सचिन पायलट और अपने समर्थक विधायकों के साथ हरियाणा के मानेसर में बैठे थे, नाराजगी थी। अब गहलोत कैंप उसी को मुद्दा बना रहा है कि सचिन पायलट और उसके समर्थक लॉयलिस्ट नहीं है, वफादार नहीं है पार्टी हाईकमान के, इसलिए इस्तीफा दिया जाना चाहिए। सर आप बताएं सर, तो आप देखिए कि एक एक करके विधायक मंत्री यहाँ पर पहुंच रहे हैं और इस्तीफा देने के लिए, मुद्दा एक ही, सचिन पायलट को मुख्यमंत्री नहीं बनाया जाए। यानी कि इससे एक तस्वीर साफ हो गई है कि पार्टी हाईकमान यानी सोनिया गांधी ये फैसला कर चुकी है, राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, कि राजस्थान के अंदर सचिन पायलट को अगली कमान दी जाए। और ये मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की जानकारी में था कि कहीं न कहीं यहाँ पर इस वक्त सचिन पायलट को कमान देने के लिए फैसला होने वाला है, और उसी को देखते हुए यहाँ पर उनके खिलाफ कि सचिन पायलट को मुख्यमंत्री न बनाया जाए, वो वफादार नहीं है क्योंकि उन्होंने सरकार गिराने की कोशिश की और लॉयलिस्ट में से बनाए, लॉयलिस्ट का मतलब जो अशोक गहलोत के लिए वफादार थे वो 92 एमएलए जो लेकर गए, इनमें से मुख्यमंत्री बनाया जाए, इस मांग को लेकर यहाँ पर पहुंचे। जी हाई ड्रामा।